ଏକ ପର୍ବ ଷୋହଳ ପଦ ସତର ପଦକୁ ବି ଦେଖୁଛୁ। ସୁସମାଚାର ହେଉଛି ପ୍ରତ୍ୟେକ ବିଶ୍ୱାସୀ ପକ୍ଷରେ ପରିତ୍ରାଣ ନିମନ୍ତେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଶକ୍ତି। ତାପରେ ସେଠି ସେକେଣ୍ଡ ସେସନରେ ମଧ୍ୟ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଦାସ କହିଲେ କି ତାହାଙ୍କରେ ଜୀବନ ଥିଲା। ହଁ ସତରେ ବାକ୍ୟରେ କିପରି ଜୀବନ ଅଛି ଆଉ ସେ ଜୀବନ କିପରି ମରିବ। ହଁ ସତରେ ଏଇ ସମୟରେ ଯେତେବେଳକୁ ଆମେ ଏ କରୋନା ମହାମାରୀରେ ବି ଅଛୁ ଆଉ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର କଷ୍ଟକର ପରିସ୍ଥିତିରେ ଆମେ ଗତି କରୁଛୁ, ଯଦି ଆମମାନଙ୍କର ଅନେକ ମାନେ ପରିସ୍ଥିତିକୁ ଆମେ ଦେଖିଥାଉଛୁ ଯୋଉଟାକି କେବେ ବଦଳୁନି କେବେ ଭୁଲୁନି। ସେ ସମୟରେ ପରିସ୍ଥିତିର ସ୍ୱର ଆମମାନଙ୍କର ହୃଦୟକୁ ବି ସେଠି ଘାଣ୍ଟି ଥାଏ, କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ବାକ୍ୟକୁ ଶୁଣୁଛୁ ବାକ୍ୟ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରଭୁ ଆମମାନଙ୍କର ଦୃଷ୍ଟିକୋଣକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରୁଛନ୍ତି ଆଉ ପ୍ରକୃତରେ ହତାଶରୁ ଆଶା ଆଡ଼କୁ ଆଉ ଦୁଃଖରୁ ଖୁସି ଆଡ଼କୁ ଆମମାନଙ୍କୁ କଢ଼େଇକି ନେଉଛନ୍ତି। ଜହନ ଲିଖିତ ବାକ୍ୟ ବି ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ଅନେକ ଆଶାକୁ ଆମେ ପାଉଛୁ। ମୁଁ ଗତ ଦିନ ମାନଙ୍କରେ ମୁଁ ଶୁଣିନି, କିନ୍ତୁ ପ୍ରକୃତରେ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ପ୍ରଥମ ଦୁଇଟା ସେସନକୁ ମୁଁ ଶୁଣି ଧନ୍ୟବାଦ ଦିଏନି। ଚାଲନ୍ତୁ ଆମେ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଗୋଟେ ଗୀତ ଗାଇବା। ହିନ୍ଦୀ ଗୀତ ଜୟ ଜୟ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ କି ଜୟ ଜୟ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ କି ଜୟ ଜୟ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ କି ଯୀଶୁ କି ସ୍ତୁତି କର ମେରା ପ୍ରଭୁ ଜୀ ମେ ଗାଏ ଗାସା।
हमको बचाने आया जगत में उसकी स्तुति करो। बनन भाई टी प्रार्थना करेंगे प्रार्थना करवा स्वर्गीय पिता मत धन्यवाद राजा प्रभु जे समस्त मनोदित कर हृदय सहित जमी आम संयुक्त हुए तुम शक्ति युक्त वाक्य को पाई ग्रहण करत्य सुसमाचार मंडल सहित संयुक्त हो पार प्रभु से दया को जो देअ धन्यवाद दे पिता प्रभु जे आज दिन मानक परमेश्वर तुम दास मुख द्वारा पिता परमेश्वर जो वाक्य को तुम प्रभु कथा कह चमुख देता प्रभु जे आम जौन वाक्य प्रभु वाक्य हे शक्ति पिता परमेश्वर जमी काली पिता परमेश्वर प्रचार करते जौन द्वारा जीशु ख्रीष्ट बाप्तिजित होवार जौन जौन आसिले छमास पूर्व आशु ख्रीष्ट छमास आसिले प्रभु सेमती जहा पाखे प्रभु सत्य वाक्य अच्छे से वाक्य से दास प्रभु जो सत्य वाक्य को प्रभु देले आम से ग्रहण कर बीज प्रकृत बीज को पाई से अघाड़ी को पाइब जमी आम बीज सहित संयुक्त रोपित होगापर प्रभु से वाक्य सत्य वाक्य को ग्रहण कर से सत्य वाक्य को से सत्य दास को प्रभु आम को जो तुम दे धन्यवाद दे प्रभु दया जे कर परमेश्वर समस्त जिते अच्छा परमेश्वर दास मान को समस्त प्रभु एकत्रित कर तुम दास हृदय जाए प्रभु वाक्य को जे प्रचार करने दे प्रभु आज मध्य जमी से वाक्य को शुणी आम हृदय आम रखी पार्बु से बनाओ से शक्ति युक्त वाक्य जो प्रवेश करें पिता परमेश्वर आम हृदय प्रत्येक विषय को पाई प्रभु जे दया जे दे सकाल समय पिता आम को अटेंड करने जो भाई जो तुम दास मान अटेंड कर पारि ना समस्त तुम जोगा प्रभु दया जे कर प्रत्येक विषय को तुम हस्त छोटिया प्रार्थना मोदी नाम मागुचे आमेन आमेन बहुत धन्यवाद मैंने बाइबल देखुचु ये गोटे वाक्य लेखा अच्छे जन एक पर्व जदि आम लिखा बार पद तेर पद मात्र जिते लोक ग्रहण कले अर्थात जो मैंने बार पद तेर पद देखा मात्र जिते लोक ग्रहण कले अर्थात जो मैंने नाम विश्वास कले से समस्त से ईश्वर संतान हवा निम्ते अधिकार देले से रक्त रु शरीर इच्छा रु अथवा मनुष्य इच्छा रु जात हेले ना बर ईश्वर जत तो जो देखु जगार परित्राण कार इच्छा द्वारा नुहे कि कार मान चेष्टा द्वारा नुहे कारण लेखा अच्छे रक्त रु शरीर इच्छा रु अथवा मनुष्य इच्छा रु जत हेले ना बर ईश्वर जत तो प्रकृति आम परित्राण पाच आम मैंने परमेश्वर बीज द्वारा परित्राण को पाच हाँ परमेश्वर बीज मान कौन
ଦେଖନ୍ତୁ ସେଠି ପ୍ରଥମ ପିତର ଏକ ପର୍ବ ତେଇଶ ପଦରେ କୁହାଯାଉଛି, ଏଣୁ ତୁମେ କ୍ଷୟଣ ବୀଜରୁ ନୁହେଁ ବରଂ ଅକ୍ଷୟ ବୀଜରୁ ଅର୍ଥାତ୍ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଜୀବନ୍ତ ଓ ଚିରସ୍ଥାୟୀ ବାକ୍ୟ ଦ୍ଵାରା ପୁନର୍ଜାତ ହୋଇଅଛ। ତାପରେ ଲେଖା ଅଛି ଚବିଶ ପଦରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ମାନେ ମର୍ତ୍ୟ ତୃଣତୁଲ୍ୟ ସେଠି ତୃଣ ଶୁଖିଯାଏ ଫୁଲ ଝଡ଼ି ପଡ଼େ କିନ୍ତୁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଅନନ୍ତ କାଳ ସ୍ଥାୟୀ। ପଚିଶରେ ଲେଖା ଅଛି ଏହା ସେହି ସୁସମାଚାରର ବାକ୍ୟ ଯାହା ତୁମମାନଙ୍କ ନିକଟରେ ପ୍ରଚାରିତ ହୋଇଅଛି। ତ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ପ୍ରଥମ ଭିତରେ ଏକ ପର୍ବ ତେଇଶ ଚବିଶ ପଚିଶକୁ ଦେଖୁଛୁ ସେ ଲେଖା ଅଛି କ୍ଷଣ ବୀଜ ଆଉ ଗୋଟେ ଅକ୍ଷୟ ବୀଜ ନଷ୍ଟ ନ ହେବା ବୀଜ। ତ ଚବିଶ ପଦ ବୁଝାଉଛି ମଣିଷ ଗୋଟେ ଘାସ ଭଳିଆ ଆଉ ତାର ଜୀବନ ଘାସର ଫୁଲ ଭଳିଆ, ଘାସ ଶୁଖିଯାଏ ଆଉ ଫୁଲ ଝଡ଼ି ପଡ଼େ। ପଚିଶ ପଦ କହୁଛି କିନ୍ତୁ ବାକ୍ୟ ଅନନ୍ତ କାଳ ସ୍ଥାୟୀ ଏହା ସେଇ ସୁସମାଚାର ବାକ୍ୟ ଯାହା ତୁମମାନଙ୍କ ନିକଟରେ ପ୍ରଚାରିତ ହୋଇଅଛି। ତ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ବାକ୍ୟ ଅନନ୍ତ କାଳ ସ୍ଥାୟୀ ଆଉ ମୁଁ ଗୋଟେ ଲୋକ ଯିଏକି ଅସ୍ଥାୟୀ, ଆମେ ଜାଣିଛୁ କି ପ୍ରକୃତ ମୁଁ କିଏ। ପ୍ରଥମ କରନ୍ତିଓ ପନ୍ଦର ପର୍ବ ଅନୁସାରେ ଯଦି ଆପଣ ଦେଖିବେ ଏଇ ଯୋଉ ଶରୀର ଆମେ ଆମେ ଧରିଛୁ ଏ ଶରୀରକୁ ବସ୍ତ୍ର ବୋଲିକି ମାନେ କୁହାଯାଉଛି, ଆଉ ଆମେ ଯଦି ଜଗତରେ ବଞ୍ଚିଛୁ ଆମେ କ୍ଷଣ କାଳର ବସ୍ତ୍ରକୁ ପିନ୍ଧିଛୁ, ଆମେ ସମସ୍ତେ ଅମରତାରୂପ ବସ୍ତ୍ର ଆମକୁ ଦିଆଯିବ। ତ ପ୍ରକୃତରେ ମୁଁ କିଏ, ମୁଁ ମୋର ଶରୀର ନା ଶରୀର ମୁଁ ହଉଛି ଗୋଟେ ଲୋକ ବା ଶରୀର ହଉଛି ମୋର ଘର। ପ୍ରକୃତରେ ଅନେକ ସମୟରେ ଆମେ ଭାବିଥାଉ ମୁଁ ହଉଛି ମାନେ ନିଜ ଶରୀରକୁ ଆମେ ମୁଁ ବୋଲି ଭାବିଥାଉ, ମତେ ଏଇଟା ଦରକାର ମତେ ସେଇଟା ଦରକାର ଏଇ ପ୍ରକାର ଆମେ ଭାବିଥାଉ। କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳକୁ ପ୍ରଥମ କରନ୍ତି ପନ୍ଦର ପର୍ବକୁ ଆମେ ଦେଖିବା ପ୍ରକୃତରେ ମୁଁ ହଉଛି ଶରୀର ହଉଛି ମୋର ଘର, ଆଉ ଏଇ ଗୋଟେ ଦିନ ଆମେ ଶରୀରକୁ ଛାଡ଼ିବା ତାହେଲେ ଏଇ ଶରୀର ସବୁଦିନ ରହିବନି, ଏଇ ଶରୀର ଅଳ୍ପ ଦିନ ପାଇଁ ଅଛି। ତ ଯେମିତି ମଣିଷର ଜୀବନ ବିଷୟରେ ପ୍ରଥମ ଭିତରେ ଏକ ପର୍ବର ଚବିଶ ପଦ କହୁଛି ଗୋଟେ ଘାସ ଭଳିଆ, ମଣିଷର ଜୀବନ ଘାସ ଭଳିଆ ଆଉ ତାର ସମସ୍ତ ଶୋଭା ଘାସର ଫୁଲ ଭଳିଆ। ତ ସତ କଣ ଘାସ ଶୁଖିଯାଏ ଫୁଲ ଝଡ଼ି ପଡ଼େ, ତ ଏଠି କୌଣସି ବିଷୟର ସ୍ଥିରତା ନାହିଁ। ସେଥିପାଇଁ ଯଦି ମଣିଷ ହଉଛି ଅସ୍ଥାୟୀ କିନ୍ତୁ ଆମେ ପଚିଶ ବର୍ଷରେ ଦେଖୁଛୁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଚିରକାଳ ସ୍ଥାୟୀ, ତ ଯଦି ମଣିଷ ନିଜର ହୃଦୟ ଭିତରେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରେ ତାହେଲେ ସେ ବାକ୍ୟ ତାକୁ ଚିରକାଳ ସ୍ଥାୟୀ ବନାଇବ। ତାହେଲେ ପରମେଶ୍ୱର ମଣିଷର ଲାଇଫରେ ବାକ୍ୟ ହିଁ ଗୋଟେ ଲୋକ ଯୋଉ ବିଷୟ ଯୋଉଟାକି ଚିରକାଳ ସ୍ଥାୟୀ। ଯେମିତି ଆମେ ଜହନ ପୁସ୍ତକ ଏକ ପର୍ବରୁ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ କି ବାକ୍ୟ ଈଶ୍ୱର ତାହାଙ୍କ ଠାରେ ଜୀବନ ଅଛି, ସେ ଜୀବନ ମନୁଷ୍ୟମାନଙ୍କର ଜ୍ୟୋତି। ଆଉ ଯେତେବେଳକୁ ରୋମିଓ ଏକ ପର୍ବ ଷୋହଳ ପଦକୁ ଆମେ ତୁଳନା କରୁଛୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବିଶ୍ୱାସୀ ପକ୍ଷରେ ପରିତ୍ରାଣ ନିମନ୍ତେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ଶକ୍ତି ହେଉଛି ସୁସମାଚାର। ତ ପରିତ୍ରାଣ ପାଇବା ପାଇଁ ଯୋଉ ପାୱାରଟା ଅଛି ସେଇଟା ହଉଛି ପ୍ରକୃତରେ ସୁସମାଚାର। ତ ଯେତେବେଳକୁ ଆମେ ସୁସମାଚାରକୁ ଶୁଣୁଛୁ ଏ ସୁସମାଚାର କ'ଣ, ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଧାର୍ମିକତା ବିଷୟରେ ଯେଉଁଟାକି ବ୍ୟାଖ୍ୟା କରୁ ସେଇଟା ହଉଛି ସୁସମାଚାର। ତ ସତରେ ମୁଁ ବେଶୀ ଧନ୍ୟବାଦୀ ଅଟେ ଯେତେବେଳକୁ ବାକ୍ୟକୁ ମୁଁ ପଢୁଛି। ତ ଏଇଠି ଯୋଉ ଆମେ ଲେଖା ହେଇଛି ଜହନ ଏଗାର ପର୍ବର ତେର ପଦରେ ସେମାନେ ରକ୍ତରୁ ଅବା ଶରୀର ଇଚ୍ଛାରୁ ଅବା ମନୁଷ୍ୟଠାରୁ ଇଚ୍ଛାରୁ ଜାତ ହେଲେ ନାହିଁ ବରଂ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଠାରୁ ଜାତ ହେଲେ। ତ ସତରେ ଯେତେବେଳକୁ ଆମେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ବାକ୍ୟକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରୁଛୁ କି ହଁ ଆଉ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ବା ଯୀଶୁଙ୍କର ରକ୍ତ ଦ୍ଵାରା ମୋର ପାପ ସମସ୍ତ ପାପ ଧୌତ ହେଇ ସାରିଛି, ହଁ ପ୍ରକୃତରେ ତାଙ୍କ ଅନୁଗ୍ରହ ଦ୍ଵାରା ମୁଁ ଧାର୍ମିକ ଗଣିତ ହୋଇସାରିଅଛି, ଯେତେବେଳେ ଆମେ ବାକ୍ୟକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରୁଛୁ ଆମେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଠାରୁ ଜାତ ହେଲୁ, ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଠାରୁ ଆମେ ଜାତ ହେଲୁ। ଆଉ ଏଇଟା ବହୁତ ବଡ଼ ବିଷୟ, ଯଦି ମୁଁ ଆଉ ଗୋଟେ ବିଷୟ ଦେଖେଇବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆମମାନେ ବହୁତ ଖୁସି ହେଇଯିବେ। ଏଭ୍ରି ପୁସ୍ତକ ଦୁଇ ପର୍ବରେ ଏଗାର ପଦ ଯଦି ଆପଣ ଦେଖିବେ ଏଭ୍ରି ପୁସ୍ତକ ଦୁଇ ପର୍ବରେ ଏଗାର ପଦ ଏଠାରେ ଲେଖା ଅଛି ଯେ ପବିତ୍ର କରନ୍ତି, ଲେଖା ଅଛି ଦୁଇ ପର୍ବରେ ଏଗାର ପଦ ଟିକେ, ଯେଣୁ ଯେ ପବିତ୍ର କରନ୍ତି ଓ ଯେଉଁମାନେ ପବିତ୍ରତ ହୁଅନ୍ତି
ସେମାନେ ସମସ୍ତେ ଏକ ପିତାଙ୍କର ସନ୍ତାନ, ସେଥିନିମନ୍ତେ ସେମାନଙ୍କୁ ଭ୍ରାତ ବୋଲି କହିବାକୁ ଲଜ୍ଜିତ ନୁହନ୍ତି। ଯେଣୁ ଯେ ପବିତ୍ର କରନ୍ତି ଏଇଟା ଏକ ବଚନ, ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ପବିତ୍ରଭୂତ ହୁଅନ୍ତି ଏଇଟା ବହୁ ବଚନ। ଯେଣୁ ଯେ ପବିତ୍ର କରନ୍ତି ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ, ସେ ହିଁ ପ୍ରକୃତରେ हम जब इब्रानियों 1:11 को देखते हैं तो वहाँ लिखा जाता है पवित्र करने वाला और जो पवित्र किए जाते हैं, दोनों एक ही मूल से हैं। पवित्र करने वाला एक है, परंतु पवित्र किए जाने वाले बहुवचन में हम लोग हैं। तो परमेश्वर है वो, और जैसा हम जानते हैं यीशु मसीह जो परमेश्वर का पुत्र है, और जो लोग पवित्र किए जाते हैं वो कौन है? तो यीशु जो कि परमेश्वर का पुत्र है, और हम जो पवित्र किए जाते हैं हम भी परमेश्वर के पुत्र हैं, इसीलिए वो हमारा बड़े भैया ठहरे हैं और हम भी पवित्र गिने जाते हैं। तो मेरा पिताजी ब्रह्मपुर में है और मेरा बड़े भैया भी है, तो हम एक ही पिता के संतान हैं। तो उसी प्रकार जो परमेश्वर ईश्वर से हैं और हम भी जो पवित्र किए गए हैं वो भी परमेश्वर का बीच से जन्मे, हम एक ही पिता से हैं। तो ये भाई कहने का ये नाम कौन दिया है? यीशु मसीह दिए हैं। तो हम लोग जब सोचते हैं कि मैं कैसे यीशु के समान पवित्र हूं, ऐसा कहने में हिचकिचाव लगता है, परंतु बाइबल कहता है कि यीशु मसीह जैसा पवित्र है हम भी वैसा पवित्र किए गए हैं, क्योंकि परमेश्वर का वचन के द्वारा ये जान पा रहे हैं। और यूहन्ना 1:1 में जैसा हम सुने थे, आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के संग था और वचन परमेश्वर था, और वचन कहता है कि हम मनुष्य के इच्छा से नहीं परंतु परमेश्वर का इच्छा से हम जन्म है। और हम इन दिनों में भी परमेश्वर का दास से ये हम अगुवाई करते आए हैं। आज सुबह भी रेवरेंड एक प्रचार कर रहे थे सतलाल सिका करके, तो एस्तर रानी जब राज दरबार में जाना चाहती थी वो जा नहीं पा रही थी क्योंकि उसके राजा की दंड की आज्ञा था। परंतु परमेश्वर का वचन यानी मर्दकै के बात के अनुसार वो निर्णय लिया कि मैं अगर विनाश होना ही तो मैं विनाश हो गई। तो अनेक बार हम जो जीवन जी रहे हैं हम प्रभु के सामने जीते हैं, परंतु हर निर्णय को हम बाइबल के वचनों से हम निर्णय लेंगे तो अच्छा है। तो परमेश्वर अपने सामर्थ्य वचनों के द्वारा हमें अगुवाई करेगा। तो परमेश्वर का महिमा होगा। तो अभी हम रेवरेंड जेम्स पॉल जी से हम वचन सुनना था, लेकिन आज उनका वीजा का कारण वो आज हमारे साथ मौजूद नहीं रहेंगे, परंतु हमारे साथ रेवरेंड जॉनसन खोसला जी हैं, उन्हीं से हम वचनों को सुनेंगे।
मोर वॉइस वर्तन क्लियर अच्छी ठीक है नाइ तो चलन तो वर्तन ना मानक मधे रे रेवन अपग्रेड नेशन अछंदी तांको माने करताले दे निमंत्रण कर अभी हमारे साथ रेवरेंड फ्रेड नेल्सन जी हैं, उनको तालियों के साथ स्वागत करेंगे और वचन सुनेंगे। प्रेज द लॉर्ड। रेवरेंड आज हमारे रेवरेंड जेम्स पॉल वीजा का मौका के लिए व्यस्त हो संदे आज हमारे जो तुम्हें प्रचार करोगे बीसीए ले के पहले रेवरेंड जेम्स पॉल वीजा के काम में व्यस्त हैं तो उन्होंने आज बोले कि आज मुझे प्रचार करने के लिए दिए हैं। सो हमारे यहाँ सारे पासवानों को रेवरेंड बिशप जी को मैं यीशु मसीह के नाम से नमस्कार करता हूँ। आज यूहन्ना का छठवां सेशन होना था, उस सेशन को हम कंटिन्यू तो करेंगे पास्टर के साथ। और आज मैं यूहन्ना एक अध्याय का 6 और 7 वचन को पढ़ना चाहूँगा। एक मनुष्य परमेश्वर की ओर से आ उपस्थित हुआ जिसका नाम यूहन्ना था। वो गवाही देने आया कि ज्योति की गवाही दे ताकि सब उसके द्वारा विश्वास लाएं। वो यहाँ पे एक महत्वपूर्ण बात है, आप जब यहाँ अंडरलाइन कर सकते हैं। आज वचन 6 और 7 है तो यहाँ लिखा है कि परमेश्वर की ओर से एक व्यक्ति आ उपस्थित हुआ, उसका नाम यूहन्ना था। वो गवाही देने आया कि ज्योति की गवाही दे ताकि सब उसके द्वारा विश्वास लाए। उसके द्वारा सब कोई विश्वास लाए बोल के लिखा। बपतिस्मा यूहन्ना यहाँ खुद अपने से नहीं आया है, परमेश्वर यूहन्ना बपतिस्मा को भेजने का एक उद्देश्य यहाँ लिखा है। एक है वो ज्योति के बारे में गवाही दे, और दूसरा है उसके द्वारा सब विश्वास करें, इसलिए वो गवाही देने आया। तो इसलिए बपतिस्मा यूहन्ना क्या काम कर रहे हैं यहाँ, तो इसलिए यीशु मसीह यहाँ विश्वास लोगों को देने का काम कर रहे हैं, और ताकि लोग विश्वास कर सकें यीशु मसीह को। इसलिए मैं आज आपके साथ पीपीटी तैयार किया हूँ ये वचन को बांटने के लिए। इस बार जैसा लॉकडाउन हुआ और हम लगातार बाइबल स्टडी कर रहे हैं और जूम के माध्यम से भी हर दिन, सुबह 6:30 से लेकर 12 बजे तक 3 सेशन होता है हमारा, 12:30 तक। और इस समय मैं देख पा रहा हूँ कि परमेश्वर हमें जैसा कहे हैं, जैसा वचन में लिखा गया कि तुम खेतों में देखो कैसे खेत पक गए हैं। परमेश्वर हमेशा खुश हैं कि यह वचन प्रचारित हो। और यूहन्ना का पुस्तक जब हम अध्ययन कर रहे हैं रेवरेंड जेम्स पॉल जी के साथ, तब हम देख पा रहे हैं कि परमेश्वर का वचन वो खजाना है, खजाना। तो यहाँ भी मुझे विश्वास है कि ये सेशन सबके लिए आशीषपूर्ण रहेगा। हम बाइबल अध्ययन जब करेंगे एक एक करके, तब मैं स्क्रीन शेयर करके कहना कहूँगा। बपतिस्मा यूहन्ना वो जब आए थे गवाही देने के लिए, वो अपने बारे में गवाही नहीं दे रहे थे, वो ज्योति के बारे में गवाही दे रहे थे। बपतिस्मा यूहन्ना वो जखारिया का बेटा था और ये एक व्यक्ति था जो परमेश्वर का मार्ग को सीधा करने आया था। और यीशु के जो यीशु के बारे में प्रचार करने लगा और लोगों को वो बताने लगा कि, और डांटने लगा, हे सांप के वंश के लोग, कौन तुम्हें आने वाले न्याय से भागने को बनाया है। और बपतिस्मा यूहन्ना जो है हारून के वंश से जन्मा हुआ था, याजकों का 24 विभाजन था,
उनमें से आठवां डिवीजन जो था वो अभिजा का डिवीजन था। ये अभिजा के वंश से बपतिस्मा योहाना जन्म लिए और बपतिस्मा योहाना ये जगत के लेवी वंश के अंतिम महायाजक थे। तो ये बपतिस्मा योहाना लेवी वंश का आखिरी महायाजक था और ये यीशु के बारे में गवाही देने आया और ये 6 महीना तक लोगों को पाप और मन फिरावा के बारे में पानी में मन फिरावा का बपतिस्मा देकर वो शिक्षा देने लगे। इसलिए लोग जाके यरदन नदी में जाके अपने अपने पापों का अंगीकार करते थे। तो जो लोग भी पाप कर रहे हैं वो अंगीकार कर रहे थे, वहां पाप अंगीकार करते थे और बपतिस्मा योहाना उन्हें गवाही देता था। ऐसा 6 महीना चला और इस प्रकार उन्होंने मार्ग तैयार किया ताकि लोगों का दिलों में यीशु मसीह जन्म हो सके, ताकि लोगों के दिलों में सुसमाचार लोग विश्वास कर सकें। और इसलिए पाप स्वीकार करने के द्वारा अगर पाप क्षमा होता है तो फिर यीशु मसीह के संसार पे आने की जरूरत नहीं था। यद्यपि बपतिस्मा योहन्ना पानी में डुबन दे रहा था, ये लोगों का पाप क्षमा और मन फिरावा के लिए था। और बपतिस्मा योहन्ना तो बपतिस्मा योहन्ना क्यों यीशु को बपतिस्मा दे रहा है? तो हम नए नियम में जाके कुछ फोटो के साथ हम स्टडी कर सकते हैं। अनेक बार ऐसा सोचता हूँ कि मैं आपके सामने कैसे प्रचार करूँगा, परंतु प्रभु मुझे अगुवाई करें। आज मैं आपको ये पीपीटी शेयर करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे याकूब के 12 बेटे थे तो उनमें से हम देखेंगे सिमन, लेवी, याकूब के दो स्त्री था लेया और राहेल। लेया से 4 बेटे जन्म हुए और राहेल से 2 बेटे जन्म हुए, बाकी 6 लोग उनके दासियों से जन्म हुए शीला और जिल्फा के द्वारा। तो याकूब लेया को प्यार नहीं करता था, वो राहेल को प्यार करता था, परंतु वो अपने अपने दिल में ये लेया इस कड़वाहट के कारण जब वह बेटा को जन्म किया तो लेया प्रेम नहीं पा रही है करके परमेश्वर बाद में लेया प्रेम पा रही है राहेल का बेटा नहीं हो रहा था करके लेया को और राहेल का भी गर्भ को प्रभु खोल दिए। फिर परमेश्वर वो सोच रहे थे कि मैं परमेश्वर का प्रेम पाके मैं खुश हो जाऊं करके उसका नाम रूबेन सिमियन लिखा, 2 बेटों का नाम दिया। इन दोनों का नाम का भी अर्थ है प्रभु मेरा कष्ट देखे, प्रभु मेरा क्लेश देखे हैं, प्रभु मुझे दुखी देखे हैं। लेकिन लेवी को जन्म दिया तब उसने कहा कि अभी मेरे पिता मेरे साथ, तो मेरे साथ वो एक होंगे करके वो कह रहा।
प्रेज द लॉर्ड कहा। तो ले यहूदा मतलब प्रभु का प्रशंसा करना। तो इसीलिए लेवी वंश में पाप को समाधान करने का प्रभु जिम्मेदारी दिए हैं। तो लेवी लोग याजक के वंश हैं, इसलिए परमेश्वर परमेश्वर और हमें स्त्री बोल के बताते हैं। मसीह कलिसिया का मस्तक है, तो इसलिए उत्पत्ति 3 अध्याय में जब इंसान के अंदर पाप प्रवेश किया तब मनुष्य के अंदर जो पाप है उस पाप को इंसान पाप के कारण मनुष्य का प्रार्थना को प्रभु नहीं सुन सकते। प्रभु कह रहा है कि परमेश्वर का हाथ छोटा छोटा नहीं हो गया है कि परमेश्वर कह रहे हैं कि परमेश्वर और पापी से अपना चेहरा को छिपा दिए हैं करके लिखा है। इसलिए उत्पत्ति में लिखा हुआ है कि तो परमेश्वर ने कहा कि तेरा वंश नारी के वंश में मैं बैर भाद जन्माऊंगा, तेरे बीज और उनके बीज में। इसलिए वो क्या कहते हैं, तो वो तेरे मस्तक को कुचल डालेगा और तू उसका एड़ी को डसेगा। तो इस प्रकार यीशु मसीह को धरती पे भेजकर परमेश्वर शैतान का मस्तक को चू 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 तोड़ दिया, चुना कर दिया। और क्रूस एक ऐसा जगह है जहां पर पाप को और शैतान के सामर्थ्य अधिकार को तोड़ दिया गया है। और ये सारे बातों को खत्म करने के लिए, पापों को खत्म करने के लिए यीशु संसार को आने वाले थे। और यीशु को संसार में आने से पहले परमेश्वर सब कुछ प्रस्तुत किए हैं ताकि यीशु जो आए हैं उसी के द्वारा लोग वचन को सुनेंगे। इसलिए उत्पत्ति में पाप प्रवेश किया है और निर्गमन ने परमेश्वर व्यवस्था दी है। ले व्यवस्था में क्या है, पाप समाधान होता है। तो पाप कैसे समाधान होगा, तो वो बात लिखा हुआ है। और परमेश्वर ने व्यवस्था को जो दिया उसका उद्देश्य ये नहीं था कि लोग पाप व्यवस्था को माने और पाप ना करें, बल्कि परमेश्वर उन्हें ये दिखाना चाहते कि हम सब कोई पाप को लेकर जन्मे हैं, हमारा पाप बहुत बड़ा है, हम इसको समाधान नहीं कर सकते। इसलिए हम आदम के वंश में करके प्रभु दिखाने के लिए परमेश्वर आदम से एक श्रेष्ठ यीशु मसीह को भेजा। इसीलिए यहां देखेंगे कि कैसे पुराना नियम में पाप समाधान हो रहा था। याजक का काम क्या था, यूहन्ना का काम क्या था, यीशु का काम क्या था, वो सब हम देखेंगे। इसलिए यीशु मसीह स्वर्ग का महायाजक ठहरे, यूहन्ना संसार का महायाजक, इसलिए वो सबसे श्रेष्ठ रूप में स्थापित हुए हैं। इसलिए उत्पत्ति में जब पाप प्रवेश किया निर्गमन में व्यवस्था आया और व्यवस्था कोई पाप का समाधान नहीं कर सकता। लेकिन ले व्यवस्था में अगर आप देखेंगे
वहाँ पाप को व्यवस्था प्रकट करता है, फिर उस पाप का समाधान के लिए नियम सिंधु को रखा गया। तो यह एक ऐसा जगह है नियम सिंधु, तो जो उनका केंद्र में स्थापित होता था। अब चिड़िया की नजर से अगर इसको देखेंगे, ये आप ऊपर से देखेंगे तो क्रूस के जैसा दिखेगा। तो लोगों के मन में पाप है, तो पापी के दिल में प्रभु नहीं निवास करेगा, इसलिए प्रभु मनुष्यों में जीवित होने के लिए मिलाप तंबू को बनाया। ये मिलाप तंबू पवित्र तंबू है। तो इसीलिए तो आगे कोई के देखेंगे हम, उत्पत्ति से ही हम देखेंगे यीशु का हर जगह प्रतिबिंब है। तो मत्ती 1:1 में इसलिए लिखा जाता है कि अब्राहम का संतान, दाऊद का संतान, यीशु मसीह का वंशावली। तो हम बाइबल में देख सकते हैं दाऊद, अब्राहम, नोहा, हाबिल, इस प्रकार अनेक लोग हैं जो यीशु के बारे में सुन चुके थे, यीशु इस संसार में आएंगे करके वो जानते थे। इसलिए पुराना नियम में यह मिलाप तंबू, जब पुराना नियम में स्थापित हुआ है, तब हम देख सकते हैं इसराइली लोगों का दुनिया है। यहाँ इसराइल लोग जब मिलाप तंबू में रह रहे थे, वो मिस्र देश में रहते समय मिट्टी को बना रहे थे। ये कानान देश में जाने वाले हैं, परंतु वो सब मिट्टी का काम कर रहे थे। परमेश्वर का इच्छा है कि हम स्वर्ग जाए, परंतु वे सब बातों को भूल गए और 430 साल तक इन लोगों ने दासों की काम कर रहे थे। लेकिन जिस दिन वो मिस्र देश से निकले, उस दिन उनका जीवन का साल का महीने का पहला दिन ठहरा। हम भी शरीर के लिए जीने का समय है, वो असली जीवन नहीं है। लेकिन यहाँ मिस्र देश से इजराइल लोग जैसे निकल कर आए, परंतु परमेश्वर उनको मिस्र देश को न्याय करके, परमेश्वर एक मेमने का लहू के द्वारा उन्हें उद्धार करके मिस्र देश से उनको छुड़ा कर ले आया। ये मेमने का फसह का लहू जो है यीशु मसीह का लहू का नमूना है। तो व्यवस्था के द्वारा कोई उद्धार नहीं पाया है, बल्कि यीशु के लहू के द्वारा ही वो लोग उद्धार पाए हैं। इसलिए यहाँ पे विनाश करने वाला दूत जब आएगा, ये लहू को देखेगा, लहू को देख के छोड़ के चला जाएगा। तो यहाँ चाहे मिस्री आदमी भी अगर वो खून का लगाया है द्वार के अलंगों पर, सिरे पर, तो लहू को देखकर उनको न्याय ना करके छोड़ के जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे जिसके घर में आप वहां द्वार के अलंगों और सिरे पे खून लगा है, वो लोग मृत्यु को जीत गए। मृत्यु को जीतना मतलब पाप को जीत गए, क्योंकि पाप का मजदूरी तो मृत्यु है। पाप के ऊपर मृत्यु है और यीशु मसीह क्रूस पे मृत्यु को जीत गए, इसलिए यीशु को मृत्युंजयी कहा जाता है। तो यहाँ के लोग मृत्यु को जीते कैसे? वो मेमने के लहू के द्वारा जीते हैं। और फसे के दिन वो लोग मेमने का मांस खाए, फिर 3 महीने के बाद वो रेफिदीम में पहुंचते हैं, ये लाल समुद्र पार होने के बाद। फिर वहां पे परमेश्वर मूसा को माध्यम से व्यवस्था को दिया। परमेश्वर वहां व्यवस्था देना नहीं चाहते थे, पर इन लोगों ने निर्णय लिया कि हम
हमें प्रभु जो कुछ कहेंगे हम उसको मानेंगे करके उन्होंने ठान लिया, इसलिए प्रभु उनको व्यवस्था दिया। तो प्रभु कह रहा है निर्गमन का 19 का 1 से 4 में कि मैं तुम्हें उकाब की चिड़िया की तरह मैं तुम्हें उठा के अपने परों पर ले आया हूं। तो बताइए कि मैं तुम अगर मेरा आज्ञा को मानोगे तो मेरा तुम धन ठहरोगे, निज धन ठहरोगे। तो गिनती निर्गमन 19 का 8 में प्रभु ने कहा कि तू जो कुछ कह रहा है हम उसको मानेंगे। ये दुनिया के सब लोगों के पास पाप है परंतु इज़राइल को ही परमेश्वर चुना। तो याकूब का नाम इज़राइल में बदल गया और परमेश्वर उनको एक शर्त दिया। निर्गमन 19 का 5 अगर देखेंगे, या बाइबल कहता है कि तुम यदि मेरी बात को मानोगे तो मेरा निज धन ठहरोगे, इसलिए जो कुछ भी आप कहेंगे हम सुनेंगे, ऐसा कहने लगे। तो परमेश्वर उनको एक व्यवस्था दिया जिस व्यवस्था को लोग कभी मान नहीं सकते। क्यों नहीं मान सकते? परमेश्वर वहां सिर्फ व्यवस्था को नहीं दिए, व्यवस्था के साथ साथ परमेश्वर उनको परमेश्वर का मंदिर को भी दिखाया। और मूसा को भी मालूम था कि यीशु मसीह संसार पे आएंगे स्वर्ग का महायाजक के रूप में। यहाँ 10 आज्ञा को मानने के लिए परमेश्वर व्यवस्था को नहीं दिया है, बल्कि पाप को प्रकट करने के लिए दिए थे। और मिलाप तंबू में और जो पाप क्षमा का व्यवस्था है उसको लिखा हुआ है। हम ले व्यवस्था 4 अध्याय का अध्ययन करेंगे कि कैसे पाप बलि दिया जाता था। लेवी 4 अध्याय यह बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पाप का बलिदान के बारे में लिखा है। किसका किसका पाप बलिदान के बारे में लिखा है? पाप का मजदूरी तो मृत्यु है। और बाइबल में लिखा है जब तक ये संसार में पाप नहीं था तब तक पाप गिना नहीं जा रहा था। बरोनाग भाई थोड़ा बाइबल खोल के पढ़ेंगे रोमियो की चिट्ठी, रोमी का 5 अध्याय, रोमी 5 अध्याय का 13 वचन। व्यवस्था के दिए जाने तक पाप जगत में तो था, परंतु जहां व्यवस्था नहीं वहां पाप गिना नहीं जाता। तो यहां पे तो रोमी 5 का 13 में लिखा जाता है व्यवस्था के दिए जाने तक पाप जगत में तो था, परंतु जहां व्यवस्था नहीं वहां पाप गिना नहीं जाता। यानी कि उत्पत्ति से लेकर निर्गमन का 20 तक पाप गिना नहीं जाता था।
तो परमेश्वर व्यवस्था के बिना पाप बोल के नहीं गिनते थे, इसलिए नूह वो अनुग्रह से धर्मी ठहरा। अब्राहम एक मूर्ति पूजक था, वो भी व्यवस्था अगर होता तो वो पहला नियम जो है ना वो नियम को तोड़ चुका था, पहला दूसरा तीसरा को, लेकिन अब्राहम कैसे धर्मी ठहरा। अब्राहम वो भी विश्वास से, जब ईसा को भेंट नहीं चढ़ाया था तब भी परमेश्वर उत्पत्ति 15 अध्याय में अब्राहम को धर्मी कह रहा है। लेकिन पाप कब से गिना गया जानते हैं? जब व्यवस्था मूसा को दिए और मूसा व्यवस्था को लेकर आया, इसलिए फिर से पढ़ेंगे। और रोमी 4 अध्याय, रोमी 4 का 15 देखेंगे। व्यवस्था तो क्रोध उग जाती है, और जहां व्यवस्था नहीं वहां उसका उल्लंघन भी नहीं। व्यवस्था नहीं है तो व्यवस्था का उल्लंघन भी नहीं है। और क्यों व्यवस्था दिए परमेश्वर हम देखेंगे, रोमी 3 का 20 में देखेंगे। और 19 में हम जानते हैं कि व्यवस्था जो कुछ कहती है 19 से कहती है जो व्यवस्था के अधीन है, इसलिए कि हर एक मुंह बंद किया जाए और सारा संसार परमेश्वर के दंड के योग्य ठहरे। तो व्यवस्था या पाप लोगों का मुंह को बंद करने के लिए, ताकि सबके सब प्रभु के सामने दंडनीय ठहरे। व्यवस्था से क्रोध उग जाती है, व्यवस्था में कोई दया और अनुग्रह नहीं है, और व्यवस्था के द्वारा नए सिरे से जन्म कभी नहीं हो सकता। तो परमेश्वर व्यवस्था को क्यों दिया? क्योंकि 20 में लिखा है, क्योंकि व्यवस्था के कामों से कोई प्राणी उसके सामने धर्मी नहीं ठहरेगा, इसलिए कि व्यवस्था के द्वारा पाप की पहचान होती है। व्यवस्था पापी को दिया गया है, धर्मी को नहीं दिया गया। और पापी को व्यवस्था इसलिए नहीं दिया गया कि व्यवस्था के द्वारा धर्मी ठहरे। उद्धार का मार्ग व्यवस्था से बहुत भिन्न है। तो व्यवस्था इसलिए दिया गया कि मनुष्य के पास पाप का सटीक ज्ञान आए। इंसान जब जानेगा कि उसके पास पाप है और पाप का समाधान उसके पास नहीं है, यानी कि एक व्यक्ति व्यवस्था से छुटकारा पाने के लिए एक व्यक्ति पाप किया जाना क्या है होना जरूरी है। तो ये क्यों फरीसी जो पाप नहीं किया है सोचता है वो कैसे उद्धार पाएगा? इसलिए परमेश्वर जो व्यवस्था को दिए हैं, सिर्फ व्यवस्था को नहीं दिए हैं, परमेश्वर व्यवस्था के द्वारा मिलाप तंबू को भी दिए हैं। इसलिए व्यवस्था में दो बात है, मानने से आशीष, नहीं मानने से श्राप। लोग कहते हैं कि हमें मानना चाहिए, लेकिन तोड़ने से क्या होगा उसके बारे में नहीं बताते। व्यवस्था के दो उद्देश्य हैं, अगर मानना है तो एक बार भी नहीं तोड़ना है। तो सारे आज्ञा को मानने से आशीष है, ये नामुमकिन है। तो ये नामुमकिन है ये दिखाने के लिए कि मनुष्य मान नहीं सकता। इसका मतलब सारे मनुष्य पाप के दंड के योग्य है और हम में कोई उत्तमता नहीं है। और हमारे अंदर जिसके पास कोई उत्तमता नहीं है, हम कोई धर्म कर्म नहीं कर सकते। ये मनुष्य के कर्मों से ये संभव नहीं है। और इस बात को समझाने के लिए परमेश्वर व्यवस्था को दिया। तो परमेश्वर ने व्यवस्था को दिया है, इसलिए मैं तुम्हें यीशु के पास भेजता हूं और सब कुछ अच्छे से प्रभु आपके लिए काम करेंगे। इसलिए व्यवस्था जब आया उस दिन अनेक लोग मरने लगे, इसलिए लोगों की संख्या कम हो गई। यहां आप देखेंगे मूसा 10 आज्ञा लेकर आ रहे हैं, हाथों में देख पा रहे हैं,
परंतु दिल में मिलाप तंबू को लेके आ रहे हैं, और ये नियम का सिंदूक है, और परमेश्वर ने इसे व्यवस्था के अंदर रखने को दिया है। माफ कीजिए, व्यवस्था नियम सिंदूक के अंदर क्यों रखा गया, बाहर क्यों नहीं रखा गया? वो बाहर रहने से लोग मर जाएंगे, और ये सिंदूक जो है, नियम सिंदूक जो है, महापवित्र स्थान में है। ये महापवित्र स्थान ऐसा जगह है जहां पे साल में एक बार याजक वहां प्रवेश करता है, तो हम पाप कर चुके हैं, ये उस लहू का प्रमाण है। तो पुराना नियम में यहां याजक का काम शुरू होता था। इज़राइल में अनेक याजक होते थे, हारून के संतान याजक और महायाजक होते थे, तो इसलिए ये याजक यीशु मसीह का प्रतिबिंब है। या मनुष्य का जो पाप है उसका समाधान करने का काम याजक के पास होता है, लेकिन याजक लोग भी वो इंसान है, और याजक लोगों के लिए वो पाप बलिदान चढ़ाते थे, मेमने का बलिदान चढ़ा रहे थे। और यहां लेवी व्यवस्था चार अध्याय में आप देखेंगे, यहां चार प्रकार लोगों की पाप बलिदान के बारे में लिखा है। एक याजक है, एक साधारण व्यक्ति है, और एक इजरायली लीडर था, और एक कलीसिया का पाप। तो चार प्रकार लोगों का बलिदान के बारे में लिखा है, थोड़ा थोड़ा अलग है, नहीं तो प्राय सब बातें समान था। क्योंकि हम साधारण लोग हैं, तो यहां लेवी व्यवस्था चार अध्याय 27 से 31 तक अगर हम पढ़ेंगे, तो वहां लिखा है एक साधारण व्यक्ति जब पाप करता है, प्रभु ने जो बातें करने को, जो पाप करने का मना किए हैं, अगर उनमें से अनजाने में कोई अगर पाप करता है, लिखा है यदि साधारण लोगों में से कोई अज्ञानता से पाप करे, और अज्ञानता से पाप करे अर्थात ऐसा कोई काम जिसको यहोवा ने मना किया करके दोषी हो, फिर 28 में, और उसका वो पाप उस पर प्रकट हो जाए, जब उसका पाप को उससे बताया जाए, मैं पाप किया हूं करके अगर नहीं जानता हूं तो कोई पाप बलिदान को लेकर नहीं आएगा। तो जब उसको बताया जाएगा, तो पाप जो किए हैं उसका जब उसको बताया जाएगा, तो एक पाप पशु को, पाप बलिदान पशु को लेकर आएगा, उसके सर के ऊपर हाथ रखेगा। क्यों सर के ऊपर हाथ रखेगा? तो मैं जब को पास्टर हुआ, सीनियर पास्टर हुआ, मुझे ऑर्डिनेशन किया गया, तो हम डिकन एल्डर का जब अभिषेक किया जाता है, तब हम वहां अभिषेक करते समय उनको मतलब अभिषेक किया जाता है एल्डर या डिकन बनाने के लिए। पर यहां एक मेमना को क्यों हाथ रखा जाता था? वहां तो कोई अभिषेक नहीं किया जा रहा है। बाइबल में स्पष्ट रूप से लिखा है 16:21 में लिखा जाता है क्यों हाथ रखा जाता था। तो लेवी व्यवस्था 16:21 में आप पढ़िए, तो यहां पे लिखा जाता है, और हारून अपने दोनों हाथों को जीवित बकरे पर रखकर इस्राएलियों के सब अधर्म के कामों और उनके सब अपराधों अर्थात
उनके सारे पापों को अंगीकार करे और उनको बकरे की शेर पर धर कर उसको किसी मनुष्य के हाथ जो उस काम के लिए तैयार हो जंगल में भेज के छुड़वा दे। तो यहाँ जब हाथ रखा जाता था वहाँ सारे पापों को वहाँ स्थानांतर किया जाता था। उसके बाद उस व्यक्ति का काम खत्म हो गया। उसका काम था यह कि वो पाप किया और उसका हाथ रखने के द्वारा वो याजक उस बकरी को लेके खून निकालेगा, काटेगा। यह यज्ञ वेदी को आप स्क्रीन में देख रहे हैं ना, इसका चार सिंह है। यहाँ स्वर्ग से जो आग है वो जलता रहेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे यरेमिया 17 का 1 वचन, तो यहूदा का पाप कहाँ लिखा हुआ है? यहूदा का पाप लोहे की टांकी और हीरे की नोक से लिखा हुआ है। वो उनके हृदय रूपी पट्टियां और उनकी उनकी वेदियों के सिंगों पर भी खुदा हुआ है। यहां पे पाप का रिकॉर्ड है दो जगह। हम अगर पाप किए तो कभी भूल नहीं सकते। तो पाप का समस्या का जो समाधान होता है वो दो जगह पाप का समस्या का समाधान किया जाना चाहिए, क्योंकि दो जगह यहाँ पाप लिखा रहता है। इसलिए ये यज्ञ विधि का सींग है और एक हमारा हृदय का पट्टी। तो कैसे यह हृदय रूपी पट्टी यह पाप को समाधान करेगा? तो ये दोनों बातें बहुत स्पष्ट होना जरूरी है। तो याजक यहाँ यज्ञ वेदी के सिंगों पे वो खून को लगाएगा, फिर बाकी बचा हुआ लहू को वेदी के मूल में उंडेल देगा। ये इजराइल लोगों के लिए नियम था, यानी कि पहले जो पाप किए हैं बस वही पाप ही क्षमा हो सकता है। वो भी पाप अंगीकार करके नहीं हो रहा था, लहू बहाने के द्वारा होता था। वो लहू बहाने के द्वारा ही क्षमा होगा। तो लहू के द्वारा ही पाप शुद्ध किए जाते थे, लहू बहाए बिना पापों की क्षमा नहीं करके लिखा गया है। तो व्यवस्था के अनुसार सारे पाप लहू से ही धोया जाता था। तो नियम के हिसाब से हमारा पाप क्षमा होना चाहिए, हमारे अनुभव के हिसाब से नहीं। लेवी 17 अगर आप देखेंगे 11 वचन, ले व्यवस्था 17 अध्याय का 11 वचन, तो यहां पे क्या लिखा है? क्योंकि शरीर का प्राण लहू में रहता है और उसको मैंने तुम लोगों के वेदी पर चढ़ाने के लिए दिया है कि तुम्हारे प्राणों के लिए प्रायश्चित किया जाए, क्योंकि प्राण के कारण लहू ही से प्रायश्चित होता है। तो पास्टर्स जो भी शेले में भाग ले रहे हैं, क्या मैं जो कह रहा हूँ समझ पा रहे हैं? क्योंकि मुझे समझ में नहीं आता है कि आप मेरा सुन पा रहे हैं कि नहीं, बस मुझे लगता है कि मैं अकेले बोल रहा हूँ। तो आपका चेहरा को भी मैं अच्छे से नहीं देख पा रहा हूँ।
तो लेवी व्यवस्था 17:11 में यहाँ जैसा लिखा जाता है। तो यहाँ पे लिखा जाता है कि शरीर का प्राण लहू में रहता है और उसको मैंने तुम लोगों को वेदी पर चढ़ाने के लिए दिया गया है। तो हमारे प्राणों के लिए प्रभु क्या दिए हैं? परमेश्वर जो दिए हैं उसी को लेकर आप परमेश्वर के सामने जाना चाहिए। अभी थोड़ा समस्या हो रहा है उधर नेटवर्क का, इसलिए आवाज कट रहा है। तो परमेश्वर ने लहू को दिए हैं, परमेश्वर ने यज्ञ वेदी के सिंगों पर दिए हैं करके लिखा। तो जब ये मेमने का लहू को यज्ञ वेदी के सिंगों पर लगाया जाता है तब हमारा पाप समाधान होता है। तो यहाँ बाइबल में लिखा है कि लोहे की टांकी हीरे की नोक से उसको यज्ञ वेदी के सिंगों और यज्ञ की वेदी के सिंह पे लिखा हुआ है और हृदय की पट्टियों में लिखा हुआ है। हमारे दिल में कैसे लिखा जाएगा? ये विश्वास के द्वारा। तो यज्ञ वेदी में पाप कैसे समाधान होगा? मेमने का लहू के द्वारा। यह मिला वाला तंबू है। बहुत आवाज कट के आ रहा है। यह एक पापी जब मेमने के ऊपर हाथ रखता था तो पाप स्थानांतर हो जाता था। सुनाई नहीं दे रहा है। बहुत दुखित हूं मैं ये समस्या के लिए।
हेलो हेलो माफ कीजिए सब पासवानों, इधर नेट का मेंटेनेंस हो रहा है और प्रॉब्लम है। मैं जल्दी जल्दी कहने की कोशिश करूंगा। यहाँ पे ये वचन बहुत महत्वपूर्ण है। जब पुराना नियम में पाप क्षमा हो रहा था, आपको एक बात ध्यान रखना पड़ेगा, मनुष्य का काम जो है पाप क्षमा के लिए कुछ भी नहीं है। एक उद्धार पाने वाला है, एक उद्धार करता है, एक क्षमा दाता है, एक क्षमा पाने वाला है। तो उद्धार पाया वो पाने वाला व्यक्ति को बस ग्रहण करना है, इतना ही करने से हो जाएगा। तो उद्धार पाने के लिए, क्षमा पाने के लिए, उसमें उद्धारकर्ता का एक काम है। तो यहां अगर आप देखेंगे यहाँ कैसे लिखा हुआ है कि वो क्षमा पा रहे थे, हारून यहाँ सारे अधर्म के कामों को यहाँ क्षमा करेगा, मतलब लोगों का पापों को अंगीकार करेगा। माफ कीजिए पास्टर्स लोग, जो कि नेटवर्क स्थान पे पास्टर नहीं है, उधर डिस्टर्बेंस हो रहा है। तो यहाँ करंट नहीं है इसलिए स्लो है। मैं पिपड़ी नहीं दिखा सकता, बस ऐसे बता देता हूँ। पुराना नियम में जब पाप बलिदान दिया जाता था, उस समय मनुष्य का काम एक ही काम था, वो ये था कि वो मनुष्य को हाथ, मनुष्य पे पशु के सर के ऊपर हाथ रख दे। तो ले व्यवस्था 16 दे जा रहा देखेंगे। ले व्यवस्था खोलेंगे 16 अध्याय। तो 29 से 31 तक तुम लोगों के लिए ये सदा की विधि होगी कि सातवें महीने के 10वें दिन को तुम अपने अपने जीव को दुख देना, और उन दिन कोई चाहे वो तुम्हारे निज देश का हो या चाहे तुम्हारे बीच रहने वाला कोई परदेशी, कोई भी किसी प्रकार का काम काज ना करे,
क्योंकि उस दिन तुम्हें शुद्ध ठहराने के लिए तुम्हारा निमित्त प्रायश्चित किया जाएगा और तुम लोग और तुम अपने सब पापों से यहोवा के सम्मुख पवित्र ठहरोगे। ये तुम्हारे लिए विश्राम का दिन ठहरे और तुम उस दिन को अपने अपने जीव को दुख देना ये सदा की विधि है। यहां भी लिखा है तुम्हें शुद्ध किया जाएगा। तो यहां पे 30 में लिखा है कि प्रायश्चित किया जाएगा और तुम पवित्र ठहरोगे। मतलब क्या है इस प्रकार ठहरोगे? मतलब एक व्यक्ति है हमारा उस दिन जो है याजक, उसका पुराना नियम में हमें शुद्ध करने का काम था और परमेश्वर के सामने हमारे लिए प्रायश्चित करे। और ये तुम्हारे लिए महाविश्राम का दिन ठहरे। बाइबल में विश्राम का मतलब क्या है? यीशु मसीह है। विश्राम दिन में अगर इंसान काम करे तो विश्राम दिन को तोड़ रहा है। तो विश्राम दिन में बस आपका काम है या यीशु का ही काम है? हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तो यहां पे हमारा काम नहीं, यीशु मसीह का काम है। नए से जन्म होने के समय में तो मिलाप तंबू में याजक का काम होता है। पुराना नियम में गिनती का पुस्तक में 15 अध्याय में एक व्यक्ति है जो व्यवस्था के दिन वो लकड़ी बीन रहा था। और पुराना नियम में सोलोमन वो क्या किया था, अपना घर को बनाया था 13 साल तक। तो पहला राजाओं का 13 हम देखेंगे, गिनती का 15 देखेंगे पहले। गिनती 15 अध्याय 32 में लिखा है, परंतु तुम लोगों जब इसराइली जंगल में रहते थे उन दिनों में एक मनुष्य विश्राम के दिन लकड़ी बीनता हुआ मिला, और जिसको वो लकड़ी बीनता हुआ मिला वे उसे मूसा हारून और सारी मंडली के पास ले आए। उन्होंने उसको हवालत में रखा क्योंकि ऐसे मनुष्य से क्या करना चाहिए वो प्रकट नहीं किया गया था। तब यहोवा ने मूसा से कहा, वो मनुष्य निश्चय मार डाला जाएगा। सारी मंडली के लोग छावनी के बाहर उस पर पथराव कर रहे हैं। यह मनुष्य का काम नहीं है, केवल यीशु मसीह काम करता है, इसलिए हम यहाँ विश्राम ले सकते हैं। तो हम कहाँ ले विश्राम ले सकते हैं? यीशु मसीह। तो लोग कैसे पाप क्षमा पाते थे? महापवित्र स्थान में प्रवेश करने से होगा, लेकिन वहां याजक है, महापवित्र स्थान में प्रवेश करके वह काम कर रहे हैं, इसीलिए। तो याजक जब काम करने लगे तो हम उस समय जानना चाहिए कि याजक तो फिर ये उनका अगले साल जब हुआ ये नया नियम हमारे पापों का समाधान कर सकता है, पुराना नियम जो हमारे पापों का समाधान नहीं कर सका। पुराना नियम का मिलाप तंबू केवल धरती पर है और धरती का मिलाप तंबू चिरस्थाई नहीं है, और मूसा का व्यवस्था भी अनंत काल के लिए नहीं है। तो मूसा का व्यवस्था यीशु मसीह धरती पर आने के दिन तक था, और यूहन्ना है आखिरी महायाजक, इसलिए वो अभी उसके बाद उनको छोड़कर सब यहूदियों को यीशु बोल रहे हैं कि तुम सांप के वंशाय वो जने लोग हो, कि ये मन फिरावा का सच्चा फल को लाओ। बपतिस्मा यूहन्ना इसकी गवाही देके चिल्ला रहा था, क्या अंगूर के पेड़ में क्या उठकटारे फल आएंगे, अंजीर फलेंगे नहीं, कि
क्योंकि तुम्हारे द्वारा कोई उत्तम वस्तु नहीं बनेगी। मैं तुम्हें अगर तुम्हें ले जाएंगे लोग कि पवित्र आत्मा के द्वारा नहीं, अपने उपाय के अनुसार उसको दान देंगे, लेकिन पुनर्जन्म का अर्थ यह है कि मेरा सारे शोध विचार सब समाधि पाया गया है, यीशु मसीह बपतिस्मा यूहन्ना को पुनरुत्थान दिए, यीशु मसीह के अंदर आप यहां देख सकते हैं। जखरिया 3:9 में लिखा है कि मैं एक ही दिन सारे इजराइल यहूदियों के पाप उन्हीं से निकाल दूंगा। यहाँ पे इब्रानियों 9:15 में विल बनाया हुआ है, पुराने नियम में पुराने नियम बना है। तो जब मैं ये नए नियम को बात चुना तब नए नियम जो ईश्वर हमारे ऊपर किए हैं, कौन क्या है जो ईश्वर से ऐसे ही नहीं कर सकते, लेकिन हारून के वंश से जो याजक है वो बपतिस्मा यूहन्ना आया, ये सारे स्त्री के जन्म हुए में से ये श्रेष्ठ व्यक्ति था। तो ईश्वर से एलिजाबेथ का बेटी बन, इसमें से हमारे पापों को लेने के लिए जो क्रूस पे आए थे वो कैसे ले गए, कब ले गए? बपतिस्मा यूहन्ना के बिना ये होना अनहोना है। इसलिए बाइबल कहता है कि स्त्री से जन्मे हुए सब पुरुषों में श्रेष्ठ है बपतिस्मा यूहन्ना। ये इसमें से को शक्ति परमेश्वर का शक्ति के रूप में पाते हैं और इसलिए उनके लिए वो महिमा को प्रभु ठहर दिए हैं। और अगर मैं स्वर्ग का महायाजक हूं तो मैं कुछ यहां काम करने नहीं आया हूं। तो परमेश्वर दिखा रहे हैं कि धरती के मिलाप तंबू एक समय के अनुसार पकड़ा गया है, तो वो लहू करने में बल नहीं था इसलिए वो भय किए। तो फिर परमेश्वर यीशु मसीह को क्यों मन परमेश्वर का मेमना कहा है? क्योंकि नया मार्ग को परमेश्वर प्रस्तुत कर दिए हैं, पुराना नियम का जो रंग है वो 1 साल तक रहता था और पुराना नियम में टाइमिंग मशीन भी है। तो हाँ, यीशु मसीह स्वर्ग का महायाजक है और बपतिस्मा यूहन्ना पृथ्वी का महायाजक है और हारून मूसा का वंश से, यीशु स्वर्ग का वंश से, हारून यहूदा वंश से, यीशु यहूदा के वंश से आया, हारून लेवी वंश से आया। ये सब ऐसा क्यों होने दिया प्रभु? क्योंकि सबको एक एक करके विनाश करना है। तो बपतिस्मा यूहन्ना जो है हमारा प्रतिनिधि है और यर्दन नदी हमारे लिए मृत्यु का नदी को समझा जाता है। नामन कोढ़ी भी यहाँ यर्दन नदी में प्रवेश करके चंगाई पाया था, इसलिए यर्दन नदी मृत्यु का नदी है। क्यों यीशु को डुबा लेना था जब यीशु मसीह का काम अगर बपतिस्मा यूहन्ना अगर कर लेता, अगर वो मन फिरा के सटीक फूल को लाते तो वो डुबा ले सकता है, लेकिन यीशु के पास कोई पाप नहीं, यीशु क्यों पाप क्षमा करेंगे? तब यीशु का जब 30 साल हो गया तब बपतिस्मा यूहन्ना आते हैं। वो 6 महीना 6 साल तक काम कर चुका था। बाइबल में 6 दिन मतलब मनुष्य का कामों को समझा जाता है।
तो बपतिस्मा योहन्ना जब यर्दन नदी में डुबन दे रहे थे, ईसु आकर वहां बोले कि मुझे भी तुम बपतिस्मा दो। तो बपतिस्मा योहन्ना ने ईसु को कहा, हम बाइबल खोलेंगे, मत्ती 3 अध्याय का वचन को जरा देखेंगे। मत्ती 3 अध्याय का यहाँ पे 13 से आप पढ़ेंगे तो देखेंगे। उस समय यीशु गलील से यर्दन के पास किनारे योहन्ना के पास आया। योहन्ना के पास उससे वर्तमान की लेने आया। फिर यीशु पूछता है, जब तो ऐसा ही होना था तो मुझे दया कर। ये मैं याद नहीं कर सकता, ये बाइबल में बहुत महत्वपूर्ण है। उत्पत्ति 3:15 में लिखा जाता है कि यीशु ने क्रूस पर मरते समय बोला, पूरा हुआ। तो जब पूरा हुआ बोला है, हमारे सारे पाप और धर्म का कार्य भी पूरा हो चुका है। सम्मत यहाँ पे लिखा है कि तुम अभी सहमत हो जाओ। तो उससे पहले यीशु का मुंह से जो वचन पहले निकला है सुषमाचार में, वो ये है कि तो सारे जगत का पापों का समाधान करने के लिए अकेले अपने ऊपर यीशु मसीह जिम्मेदार लिए हैं। इसका मतलब आपका और मेरा काम सबको धर्मी ठहराएगा। आमेन, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यहाँ योहन्ना का काम और बपतिस्मा यीशु के काम के द्वारा हमारे उद्धार के बारे में हम जान सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पे हम देखेंगे तो सारे पापों का बोझ को इसी के ऊपर परमेश्वर लाद दिए हैं। या महायाजक का बात खत्म हो जाता है। कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है। शायद संपूर्ण रूप से कट गए हैं। थोड़ा इंतजार करेंगे।
से कोई महान नहीं है बपतिस्मा यहाँ आके छोड़कर। और उसके बाद ये बपतिस्मा यहाना की गुफा में सब जगह जाके देखें, और बपतिस्मा यहाना महान करके बाइबल कहता है। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि जगत मतलब आदम से लेकर ये संसार के अंतिम मनुष्य तक जगत कहा जाता है। नूह का समय है, मूसा का समय है, उस समय 20 साल, 2000 साल पहले जब यीशु मसीह संसार पे आया, अपना लहू को बहाया है, और जितने लोग भी अभी जन्म हुए और होने वाले हैं यीशु के दूसरा आगमन तक, सारे लोगों को जगत कहा जाता है। तो स्त्री के गर्भ से जितने भी जन्म हैं उनमें से बपतिस्मा यूहन्ना से बढ़कर और कोई महान नहीं है। और यूहन्ना 1:7-8 में जैसा लिखा हुआ है, 6 में जैसा पढ़े थे, वहां पे लिखा है कि परमेश्वर से एक व्यक्ति भेजा गया जिसका नाम यूहन्ना है, और उन्होंने ये विश्वास किया है। परमेश्वर के निकट आया, क्यों आया? मनुष्य के निकट आया ताकि ज्योति के निकट आया ताकि बपतिस्मा यूहन्ना वो ज्योति के बारे में गवाही दे सके। यीशु के बारे में गवाही देने के लिए वो जगत में आया, और कौन गवाही दे सकता है? जो कोई गवाही दिए हैं तो पहले तो यूहन्ना मना कर रहा था कि आप तो ऊपर हैं, आप तो जानते होंगे, तो लेकिन यीशु मसीह ने कहा कि हम इस रीति से सारे धार्मिकता को पूरा करना उचित है। तो यहाँ उत्पत्ति के वचन पूरा होना चाहता था, तो फिर इस प्रक्रिया के माध्यम से तो यहाँ पे लिखा है कि इस प्रक्रिया से हमें समाधान करना है, मतलब इंग्लिश में लिखा जाता है कि शुरू से और अंत तक सब कुछ। तो इंग्लिश वर्ड में राइचियसनेस लिखा है, तो कौन सा राइचियसनेस है वो? तो जब अपने सोच के अनुसार लोग देखते हैं, नहीं समझने की बहुत सारी बात है। तो बपतिस्मा यूहन्ना गवर्नर दूत को कहा था, उन सारे बातों को स्मरण करके वो इच्छा करते हैं कि मेरा हृदय को कर करके मेरा हाथ को वो बकरी के ऊपर, सर के ऊपर हाथ रखने के द्वारा हमारे सारे पाप जो बकरी के ऊपर चला जाता था। तो हमें मालूम नहीं उस समय आदम हवा के लेकर तो हम सबका पापों को यीशु के सर के ऊपर परमेश्वर लाद दिया है। पहला योहन्ना 1:29 और योहन्ना लिखित सुसमाचार 1:29 में लिखा है, वो देखो परमेश्वर का मेमना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है। परंतु ये बाइबल अध्ययन करके इसका ये अनुग्रह अनुभव है या अनुग्रह है करके हम नहीं जान पा रहे हैं। बाइबल अध्ययन के मोड में हम सुन रहे हैं, लेवी 16 अध्याय में 2 बकरी को लिया जाता था, एक उद्देश्य को बलिदान के रूप में लिया जा रहा था। तो यहाँ पे 2 प्रकार के भद्बू हैं, तो वो जीवित पशु के सर के ऊपर हाथ रख के वो हमारे पापों को स्वीकार कर रहे थे। तो मैं इज़राइल अनेक आपके नहीं जाने से झूठे पाप किए हैं, हत्या किए हैं, तो इसलिए ये बकरी के ऊपर हाथ रख के विश्वस्त व्यक्ति के हाथ में उसको भेज दिया जाएगा जंगल में।
और उस समय जो इजराइल लोग इसको देख रहे थे लहू को, वो उद्धार पाते थे, विश्वास पाते थे। तो हमारे पापों को एक ही साल में कमजोर करके, तो हम जब देखते हैं कि हम आज्ञा नहीं मानने वाले हैं, तो उस समय हम देखते हैं कि हमारे पाप ना बकरी, तो एक व्यक्ति था जो इस प्रकार बकरी को कलर करके लाएगा, तो वे लोगों का दिल में परमेश्वर ऐसा काम करते हैं और परमेश्वर कहते हैं कि देखो ये परमेश्वर का मेमना है जो तुम्हारे साल भर के सारे पापों को ले चुका है। तो धीरे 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 ये बकरी छोटा हो जाएगी और यरूशलेम शहरियों को जाते समय छोटा हो गया, इसलिए परमेश्वर कह रहा है कि हमारा पाप भी ऐसा चला गया। तो जब बकरी दे रहे हैं कोई अगर ग्रहणी कर रहा है तो उसको आप लौटा ले आएंगे है नहीं, तो उनका पाप क्षमा हुआ इसलिए वो क्षमा पाए हैं। तो लोग नियम सिंदूक में खून का चिन्ह तो देते हैं परंतु लोगों के दिलों में विश्वास नहीं है क्योंकि वो नहीं देखे हैं। मिलापता तंबू का दीवार बहुत ऊंचा होता है, 8-9 फुट ऊंचाई है, इसलिए लोगों को विश्वास देने के लिए हमें दूसरे बकरी को देखना पड़ेगा। और यहाँ पे देखेंगे दो बलि चढ़ा रहा है, त्याग छेली का छेली और त्याग का बकरी और बछड़ा। तो ये वचन के अनुसार सब ठीक हो रहा है, तो अभी तो चिन्ह स्वरूप है परंतु बपतिस्मा यूहन्ना यीशु को अपने और बपतिस्मा के दूसरे दिन वो कहता है ये देखो परमेश्वर का मेमना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है, ये परमेश्वर का मेमना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है। जगत का पाप एक व्यक्ति के द्वारा आया, अभी उसी प्रकार एक ही व्यक्ति के द्वारा पाप चला जा रहा है, वो यीशु मसीह है। जैसा पश्चात पढ़ रहे थे लेवी 17:11 कि लहू में प्राणी का प्राण होता है, तो प्राण की प्रायश्चित के लिए लहू के द्वारा ही क्षमा होगा। अगर इब्रानियों 9:22 को देखेंगे तो वहां लिखा है और व्यवस्था के अनुसार सब बातें लहू के द्वारा शुद्ध किए जाते हैं, लहू बहाए बिना पापों की क्षमा नहीं होते। और यीशु मसीह को भेंट भी चढ़ाना था और खुद महायाजक भी है, क्योंकि दूसरा कोई स्वर्ग के महापवित्र स्थान में तो प्रवेश कर ही नहीं सकता। तो यीशु मसीह स्वर्गीय मिलाप तंबू का महायाजक है और याकूब सॉरी यूहन्ना धरती का महायाजक है, प्रतिनिधि है। फिर उसके बाद एफोद पहनकर यीशु महापवित्र स्थान में जाते हैं, ये स्वर्ग में है, पृथ्वी पर नहीं है। और उसने मेरे लिए अनंत छुटकारा को प्राप्त किए हैं। आप अगर इब्रानियों 10 अध्याय देख रहे हैं,
ये आज जो बातें पास्टर श्याम सुन रहे थे उन सारे बातों का ये तो फिर हमारे जीवन में जो कुछ भी हो रहा है तो इब्रानियों 10 अध्याय में अगर आप देखेंगे तो वहां पे लिखा है और जो याजक लोग पाप क्षमा के लिए बलिदान का कर रहे थे वो भी विवेक में शुद्ध नहीं हो पा रहे थे। और नए दिया भाई बलिदान की तरह ना लड़कर नए आत्मा को प्रचार करेंगे और मेरे लिए एक शरीर को प्रस्तुत कर दिए हैं। तो इस मसीह जब धरती पे जन्म हुए कुमारी मां के गर्भ से पवित्र आत्मा के द्वारा जन्म हुए और पापी का पाप का भी लहू पापी का लहू नहीं धो सकता इसलिए इस मसीह वहां जन्म ग्रहण किए हैं और इस मसीह 30 साल में अपना काम को शुरू किए हैं। क्योंकि मूसा के नियम के हिसाब से 30 साल के बाद ही कोई वहां याजक का काम करता। उसके बाद 30 साल हुआ परंतु यह संसार का याजक और स्वर्ग का महायाजक एक जगह में मिलते हैं और वहां यीशु जाते हैं और पहले पलटा लेते हैं। और हम जब पुराना नियम को हम देखते हैं मेमना बकरी लहू के द्वारा तो इसमें से क्यों मरा है हमारे पापों को एक साथ खत्म करने के लिए। इब्रानियों 10:10 में लिखा है उसी इच्छा से यहां पवित्र किए गए हैं करके लिखा है उसी इच्छा से जो प्रभु यीशु मसीह में छुटकारा है सैन में धर्मी ठहरा जाते हैं। ये शब्द बच्चे सुनना नहीं पसंद करते हैं। तो और एक बात है कि एक बार बस लिखा है नहीं सर्वदा के लिए है। तो इस इच्छा से हम पवित्र कर दिए गए हैं लिखा है। इंग्लिश में लिखा है कि एक ही साथ तो यीशु मसीह का प्रेम इतना था कि उसके प्रेम के कारण हम पवित्र किए गए हैं। तो हम पवित्र कर दिए गए हैं करके बाइबल कह रहा है। और इब्रानियों 10:9 में हम देखते हैं देखो मैं तेरी इच्छा पूरी करने के लिए आया हूं 5:9 तू यहाँ प्रभु ने दूसरा नियम का स्थापन करते हैं और पहला अगर एक तो है वहां वेश्या के जैसा वहां बहुत कंफ्यूजन होगा पहला नियम को क्यों उन्होंने लोप किया क्योंकि पहला नियम के द्वारा तो एक व्यक्ति अगर विवेक में सिद्ध नहीं हो सकता तो उसका चॉइस और दूसरा कुछ नहीं था। तो इंसान कभी भी पाप के व्यवस्था को नहीं पहुंच सकता तो इसीलिए प्रभु का सेवा करना और जो कुछ भी है वो सिद्ध रूप से बनना जरूरी है। और यीशु मसीह भी कहा कि पिछले बार वो पहले मनुष्य घर कब तो फिर हम देखते हैं तो हम मेमने का बलिदान इन सब के खत्म जब किए हैं तब परमेश्वर को उन्होंने स्थापित किए हैं। अभी यीशु मसीह भेंट चढ़ा रहे हैं क्यों तो 10 में लिखा है कि हम पवित्र कर दिए गए हैं 14 में लिखा है कि हम सिद्ध कर दिए गए हैं वो भी एक ही चढ़ावे के द्वारा।
जो पवित्र किए जाते हैं उन्हें सर्वदा के लिए सिद्ध कर दिया है। यदि हम पवित्र कर दिए गए हैं, यदि फिर से पाप करेंगे तो फिर से पाप कर सकते हैं और पापी ठहरेंगे। लेकिन हम आज्ञा को तोड़ के अगर हम पापी बने तो कोई समस्या नहीं। तो अगर मान के चलो ये नियम समान, इसलिए बाद में अगर ये बात होता है कि कैसे करेंगे करके, परंतु यहाँ पे पवित्र कर दिए गए हैं लिखा है, वो पवित्र किए जाने वाले लोग हैं। और यहाँ 10 वचन में लिखा हुआ है, उसी इच्छा से हम इस मसीह को एक देह के एक ही बार बलिदान चढ़ाए जाने के द्वारा पवित्र किए गए हैं। तो उसे उसके जो है वचन को जो लिखा हुआ है, मेरे समझ में ये ऐसे आया, हिंदी बाइबल में कैसे लिखा है वो भी मालूम नहीं है, हिंदी बाइबल में कैसे लिखा है, इंग्लिश में लिखा है, सिद्ध लिखा है। साधारण बातों में मैं कहूंगा तो 100 से 50 होने से भी सिद्ध नहीं हो रहा। सत्तर भाग या 90 भाग सिद्ध नहीं है, अनेक भाग टूट गए लेकिन कोई उपाय नहीं है सिद्धता के। इसलिए हमें 100% से 100% हमें सिद्ध बना दिया। तो यहाँ पे एक बलिदान जो है यीशु मसीह और सब लोग जो सिद्ध कर दिए गए वो लोग हम पवित्र लोग हैं। तो परमेश्वर फिजी आपको यहाँ थोड़ी देर खाने से परमेश्वर का काम और मेरा असिद्ध काम दोनों दिखेंगे, और मैं सिद्ध नहीं हूँ लेकिन परमेश्वर सिद्ध रूप से किया है। अगर इस बात को अगर हम स्पष्ट रूप से जानेंगे तो कैसे परमेश्वर हमें सिद्ध किए हैं, तो वो महत्वपूर्ण नहीं है। लेकिन मसीह के अंदर मैं सिद्ध हूं कि नहीं है, तो परमेश्वर किसी और का घर बनाने के लिए योजना था, पर परमेश्वर का योजना के हिसाब से मैं पास्टर बना। रोमी 3:23 में देख सकते हैं, तो फिर क्या कहें, यदि कोई अविश्वस्त ठहरेगा तो भी क्या उनका विश्वासा वो नष्ट हो जाएगा, कभी नहीं। तो यहाँ किसकी विश्वास की बात नंबर दिया गया है, परमेश्वर का वचन को विश्वास करने को कहा गया है। उनका विश्वस्तता क्या है कि संसार ऐसा अपने प्रेम पुत्र को संसार में भेजा कि जो कोई इस पर विश्वास करे विनाश ना हो अनंत जीवन पाए। परमेश्वर को विश्वास करना मतलब हमारे सारे पाप उसके अंदर प्रभु रख दिए हैं। तो एक ही बलिदान के द्वारा वो ईश्वर का जुड़े हैं कहने का मतलब हमारा कैन भी ऑन हो, ऐसा पहले से माइक साउंड को सेटिंग करके जुड़ेंगे। बहुत बच्चों को आप सीख रहे हैं बाहर भी जाके प्रचार कर सकें बोल के, हैं कि नहीं। सबको ही जगत का पाप किए कि नहीं किए, हाँ। तो क्योंकि जगत में भी वो और प्रवेश कर चुका है, जब विश्वास नहीं करते हैं वो भी सिद्ध रूप से शादी हुए हैं,
तो हम यूहन्ना ये कहते हैं हम अभी स्वस्थ हो सकते हैं, परंतु मैं कहना चाहता हूँ कल जैसा मैंने बता रहा था, अगर मैं आज सब शराब पीने वाला आदमी हूँ तो मैं सब शराब जहाँ रखा हूँ उसके पास नहीं जाता। मैं पाप नहीं किया ऐसा नहीं कहना चाहता, लेकिन मैं पाप नहीं किया ऐसा नहीं है, और मैं भले काम नहीं किया वो भी कहना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि परमेश्वर अपने लहू के द्वारा हमें सर्वदा के लिए सिद्ध कर दिया है 100%। प्रेज द लॉर्ड। तो आप एक बात को जान लीजिए, तो परमेश्वर का धर्मिता को आप हल्का से ले सकते हैं, परंतु बाइबल कहता है कि हर एक मनुष्य एक झूठा और परमेश्वर सत्य स्वीकार किया जाए, और हर एक जीवा प्रभु को ईश्वर करके पुकारे। परमेश्वर का वचन सत्य है, इसलिए इब्रानियों 10:10 अगर हम देखते हैं, वहां नए सिरे से लिखा हुआ है, पुराना नियम लिखा हुआ है, हर साल पापों को स्मरण किया जाता है, और बकरे और बछड़े का लहू जब पाप को धोएगा ये अन्न होना है। तो लिखा है कि मेरे लिए शरीर को नहीं पहचाना और मेरे पीछे एक शरीर को प्रस्तुत किया है, प्रभु मैं तेरा इच्छा पूरी करने आया हूं। 7 वचन में लिखा है, 7 वचन में लिखा है, मैं जानता हूं। तो मैं परमेश्वर सिर्फ यीशु के द्वारा हमारा जीवन को नष्ट कर दिया उतना ही नहीं है, बल्कि वहां साल साल भर में जो पाप बलिदान दिया जाता था, मैं भले ही क्रिश्चियन परिवार में जन्म हुआ था और साल का आखिरी महीना आखिरी हफ्ता मैं प्रार्थना करूंगा, मेरा जो भी पाप मैं आज तक किया हूँ, पिछले साल में झूठ भी बोला हूँ, अनगिनत पाप किया हूँ, उन्हें तुम्हें धो दीजिए, और हमें अपने लहू के द्वारा हमारे पापों को धो दीजिए, और नए साल में नई प्राण नई शक्ति साथ अगुवाई कीजिए करके सब प्रार्थना करता था। हर साल में प्रार्थना करता कि प्रभु अपने सामर्थ्य हाथों के नीचे हमें संभाले रखें, ताकि मैं पाप ना करूं बल्कि। और मैं बाइबल अध्ययन कर रहा था, भी प्रार्थना भी कर रहा था, किताबों को भी पढ़ रहा था, उस समय मैं अपने दोस्तों को मिलकर बहुत गुस्सा करता था, तो वहां पे आप देखेंगे 1-2 दिन अगर कहीं पे रहना होता था वो लोग वहीं से ऐसे ही करके जी रहे थे, इसलिए नाम को भी बदले थे। और मैं नई नियम में नई वाचा बनाता था अपने से, आज मैं आज से गुटखा नहीं खाऊंगा, लेकिन कसम खाता हूं कि आज के बाद झूठ भी नहीं बोलूंगा, परंतु उसके द्वारा साल साल बीत गया, परमेश्वर बीत गया और खुदा नहीं। तो चर्च में जब जा रहा था वहां तक कोई उम्मीद नहीं था, और आज हम देख पा रहे हैं यहाँ यीशु मसीह दूसरा फेज को शुरू किया लॉकडाउन का, और यीशु मसीह का शरीर का बलिदान, और इस बलिदान के द्वारा और जगत के पाप खत्म हो चुका है। तो आप लोग विश्वास करते हैं कि नहीं? तो परमेश्वर का महिमा हो इसके वजह से। और मैं माफी चाहता हूं, पास्टर नेशन बहुत अच्छे से बता रहे थे, पर उनका भी नेटवर्क प्रॉब्लम हुआ और परसों वो नहीं बोल पाए, लेकिन इस बार हमने कुछ भी नहीं तैयार किया। हम जब सोचे कि क्या करेंगे, और इब्रानियों 10 का बारंबार पूछता था, तो मेरा काम क्या है? मेरा काम है परमेश्वर का वचन को विरोध करना। और ये क्यों महसूस नहीं करते हैं कि हम लक्की हैं बोल के?
उन्होंने बहुत से जानने की जैसा जो जी रहे थे, पर सच में दिल का भी हाँ कि वो अभ्यस्त रूप से कहता है कि इब्रानियों 10:7 कहता है। तो पवित्र आत्मा हमें गवाही दे रहे हैं, क्या गवाही देंगे पवित्र आत्मा हमें क्या गवाही देंगे? और परमेश्वर अब्राहम को सर्वदा के लिए शुरू कर दिए हैं, और ये पवित्र आत्मा तो अभी देखेंगे, तो ये पवित्र आत्मा का गवाही को आप देखिए। तो इसलिए इस मसीह का शरीर क्रूस पर चढ़ा जाने के द्वारा ग्लाड अब्राहम सना पास्टर सबका हमारा पाप यीशु के ऊपर चला गया है। तो चलिए आज हम अभियान जहां भी मिलेंगे कोई ना कोई तो मिल जाएंगे, प्रचार करेंगे। मैं आज इतना बताऊंगा। और स्वर्गीय पिता हमें अनुग्रह दे कि हमें चिंता नहीं जाए। तो मूसा के समय में व्यवस्था आया और उस समय तो पाप है करके जान पाए, क्योंकि व्यवस्था के द्वारा मैं है हूं। तो ख्याल से मूसा व्यवस्था के डेड बॉडी स्वर्गीय मिला तंबू के नियम से उसको लाते हैं। तो उस दिन से वो तुम्हें मिला तंबू में परमेश्वर के साथ एक होने दिया। तो एक पापी को कैसे अपना पाप क्षमा करना होता था? तो इस प्रकार होकर परमेश्वर के काम को डिले डिले कर रहे थे, परंतु परमेश्वर का हम काम कैसे दिख सकते हैं कि नहीं? आज भी इस समय भी सारे जवानों के लिए संभव नहीं है। पहले आप लोग भी वचन को सुनते आए तो उसको सही तरीके से समझना चाहिए। और मैं प्रतियोगिता 10:10 में लिखा इब्रानियों का, और उन वचनों को लेकर तुम कैसे पाप किए हो बोल के बता रहे हैं। और प्रभु आपने तो नहीं कहा था कुछ कहने के लिए? और कलिसियों तो मैं तो हम कंटिकर या प्रजार में जब भी जिस फॉर्मेट में आपको आता है उस प्रकार आप दिल से जिए। आमेन। बहुत बहुत धन्यवाद। फीडबैक का टाइम रहेगा, कोई कुछ कह सकता है तो अपना कहेंगे।